अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू अनदर व्लॉग। आज हमारा तीसरा दिन है दुबई में और हम लोग बहुत इन्जॉय कर रहे हैं। जैसे कि देख सकते हैं आप, बहुत अच्छा मौसम है, बारिश हो रही है। लेकिन इसका डिसएडवांटेज हमें ये हुआ है कि हम लोग सुबह से लेकर शाम तक कहीं जा नहीं सके। अभी तो बारिश फिर थोड़ी सी मतलब स्लो हो गई है, वरना बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश थी। हम लोग दिन में निकल ही नहीं सके बाहर। फिर हमने सोचा कि क्यों ना कोई इंडोर जगह चले जाएँ, क्योंकि हमारा प्लान था एक्सपो जाने का। एक्सपो पॉसिबल नहीं था बारिश की वजह से, या ग्लोबल विलेज भी बंद था और एक्सपो भी जो है वो भी बंद था। फिर हमारे पास एक ही ऑप्शन था कि हम लोग निकलें कहीं ड्राइव वगैरह पे, कुछ खाएं पिएँ और कहीं इंडोर मॉल वगैरह चले जाएं। फिर हमने सोचा कि इब्न बतूता मॉल है, क्यों ना वहाँ जाएं और रास्ते में थोड़ी ड्राइव भी हमारी हो जाएगी। बारिश में हम लोग निकलें आज, देखें इंशाल्लाह, देखते हैं कहाँ जाते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त मौसम है और हम लोग तो, मैं तो कहता हूँ हम लोग लकी हैं कि इस मौसम में हम लोग यहाँ पे हैं और इस व्यू के साथ। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का एक्सपीरियंस है, क्योंकि यहाँ पे बहुत रेयरली बारिश होती है। देखें अभी हम लोग जा रहे हैं, निकले थोड़ी ड्राइव करके किस तरफ जाते हैं, क्योंकि इंडोर ही कोई जगह देख रहे हैं। मॉल्स तो हमने ऑलमोस्ट देख लिए, बस इब्न बतूता मॉल रह गया। नेक्स्ट उधर जाएंगे। मुबशर जो है, आज वो मेरा जो दोस्त था वो थोड़ा बिज़ी था, कुछ ऑफिस वगैरह गया हुआ था, तो आज वो हमारे साथ नहीं होगा, इसलिए मैं और अहमद ही हैं आज। We are on the way to Ibn Battuta Mall and we are driving on Sheikh Zayed Road। बहुत ही ज़बरदस्त रोड है यार ये। यहाँ ड्राइव का और ऐसे मौसम में ड्राइव करने का मज़ा ही अलग है। फाइनली हम लोग इधर पहुंच गए हैं। बारिश की वजह से एक तो ट्रैफिक भी बहुत है, और ये इब्न बतूता मॉल की मेन एंट्रेंस है। यहाँ से हम लोग अंदर पार्किंग एरिया जाएंगे, फिर अंदर जाएंगे। और ज़्यादातर लोग जो हैं आज प्रेफर कर रहे हैं कि वो इंडोर जगह पे ही जाएं, क्योंकि बाहर तो पॉसिबल है नहीं। ये मॉल जो है 4 अप्रैल 2005 में ओपन हुआ था पब्लिक के लिए, और इसकी एक्सपेंशन हुई है 26 मई 2013 में, जिसके बाद ये वर्ल्ड्स लार्जेस्ट थीम शॉपिंग मॉल बन गया।
जिसमें 275 शॉप्स और 50 रेस्टोरेंट और 21 सिनेमा स्क्रीन्स हैं। और पार्किंग स्पेस जो है वो लोगों के लिए 4500 कार इसके पार्किंग एरिया में पार्क हो सकती हैं। और ये थीम पार्क है, डिफरेंट कंट्रीज़ का इन्होंने यहाँ पे कोर्ट बनाए हुए और उनका कल्चर जो है वो शो कर रहे हैं। जिस तरह से चाइनीज़ कोर्ट हो गया, इजिप्शियन है, इंडियन है, पर्शियन है और तुनिसियन है। और इसका नाम इब्न बतूता इसलिए है क्योंकि ये स्कॉलर थे और एक्सप्लोरर थे इब्न बतूता, ये उनके नाम पे इसको बनाया गया है। और इसमें डिफरेंट कोर्ट्स हैं, 6 कोर्ट्स हैं टोटल। नाउ वी आर एंटरिंग द तुनिसियन कोर्ट। और इसका जो स्ट्रक्चर है वो वहाँ की मार्केट के थीम पे बनाया गया है और बिल्कुल वैसा शो कराया गया जिस तरह वहाँ की मार्केट में आप घूम रहे हैं। इसका ये रूफ़ बहुत स्पेशल है क्योंकि इसको इस तरीके से बनाया गया है कि आपको लगे कि आप रियल स्काई के नीचे वॉक कर रहे हैं। लेकिन जैसे कि आप लोग देख सकते हैं वीडियो में, ऐसा लग रहा होगा कि ऊपर असली आसमान है, लेकिन ये असल में आसमान नहीं है, इट इज़ जस्ट अ रूफ़। तो इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि आपको बिल्कुल रियल स्काई की तरह फील हो। एंड नाउ वी आर एंटरिंग द इजिप्ट कोर्ट। बेसिकली जो इसका थीम है वो कंट्री के हिसाब से, जिस तरह कंट्री की मार्केट्स हैं या कंट्री की बिल्डिंग्स हैं, जिस तरह का उनका स्ट्रक्चर होता है, कोशिश की है कि उस जैसा इसको थीम किया जाए। इसका रूप आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और ऐसे लगता है कि जिस तरह कोई वहाँ इजिप्ट की सूप मार्केट है, वहाँ पे हम घूम रहे हैं। It's not with you. Why does it hit me the hardest when I'm off my game? When I'm feeling strange already? Why do I miss you the most? This is the Indian court और इसमें इंडिया का कल्चर दिखाया गया, जिस तरह पुराने किंग्स अपने कॉन्वॉय में एलिफेंट्स पे मूव करते थे और इंटीरियर जो है उनके महल जैसा बनाया, जो रूफ़ है। और अभी हम लोग जा रहे हैं चाइनीज़ कोर्ट की तरफ, जो जिसका थीम चाइना की तरह होगा अंदर से, जैसा चाइनीज़ मार्केट होती है चाइना में, उसी टाइप का बनाया हुआ है इसको। I'm trying my hardest to find silver in clouds while pinning them down. I'm finding it's useless, 'cause you come to mind at the worst of times. Oh, why does it hit me the hardest when I'm... और ये चाइनीज़ कोर्ट के अंदर ही बहुत प्यारी सी बोट है और कुछ बच्चों की राइड्स हैं यहाँ पे। बस फिर हम लोग मॉल से निकल गए और बाहर चले गए। बाहर बारिश तो रुकी नहीं थी। सो राइट नाउ वी आर इन दुबई आई। दुबई आई से इसलिए कहा जाता है क्योंकि इससे पूरे मरीना का व्यू आता है आपको, और ये व्हील जो है ये दुबई मरीना से आपको बहुत दूर से नज़र आता है। यहाँ पे डिफरेंट कैफ़ेज़ हैं, डिफरेंट रेस्टोरेंट्स हैं और अच्छी जगह है वॉक करने के लिए। Why do I miss you the most when I'm feeling afraid?
लोग मॉल से निकल तो आए लेकिन बारिश बिल्कुल भी कम नहीं हुई और हमारे पास कोई छतरी भी नहीं थी। हम लोगों के पास एक ही था कि जैकेट्स पहने और वॉक करें बारिश में। ये भी एक अलग एक्सपीरियंस था। बारिश की वजह से दुबई मरीना का व्यू बहुत क्लियर हो गया था और बहुत ही ब्रेथ टेकिंग व्यू था, जैसे कि आप देख सकते हैं। I'm trying my hardest to find silver in clouds while pinning them down. I'm finding it's useless, 'cause you come to mind at the worst of times. Oh, why does it hit me the hardest when I'm off my game, when I'm feeling strange already? Why do I miss you the most when I'm feeling afraid? Do you feel the same? Do you feel the same? एंड वी आर हेडिंग टूवर्ड्स एटलांटिस द पाम, जो जुमेरा में है। बहुत ही खूबसूरत जगह है वो। वहाँ से हम लोग ने थोड़ी वॉक की, थोड़ा सा टाइम इधर स्पेंड किया और अभी हम लोग जा रहे हैं इस साइड पे। ये जो टनल है ये अंडर वाटर कंस्ट्रक्ट किया गया है और इसके ऊपर से बिल्कुल पानी और समंदर गुजर रहा है और ये हमें बिल्कुल उसके सामने ले जाएगा, एटलांटिस के सामने। Don't feel like it could take on the world and make it better. What good could I do if it's not with you? Why does it hit me the hardest when I'm off my game, when I'm feeling strange already? Why do I miss you? This is Atlantis the Palm Dubai, which is located in Jumeirah Palm। और ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का इसका व्यू है, रात के टाइम भी और दिन के टाइम भी। ये 2006 में इसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई और 2008 24 ऑफ सितंबर को इसको पब्लिक के लिए ओपन कर दिया गया था। एंड इट वाज द फर्स्ट एवर रिजॉर्ट विच वाज बिल्ड ऑन आइलैंड और इट वाज थीम्ड ऑन अ मिथ ऑफ एटलांटिस। इसकी एक हिस्ट्री थी कि एटलांटिस सिटी था जो कि सुनामी की वजह से डूब गया था। ये एक मिथ है और इसके ऊपर इसको बनाया गया है। 'Cause you come to mind at the worst of times. Oh, why does it hit me? आज के व्लॉग को करते हैं यहीं ख़त्म और इंशाल्लाह मिलते हैं अगले व्लॉग में। Already, why do I miss you?